तो देख सकते हो यहाँ से हम लोग टायर लिए थे 150, बहुत मोटा टायर है ये। अभी जाकर कुछ ज़्यादा ये नहीं लग रहा, ये जब लगेगा तो लुक अलग फील देगा चक्का। ठीक है, आते हैं तो। हेलो दोस्तों, तो अभी हम लोग रूम पर से निकले हैं। पीछे वाला टायर ज़्यादा घिस गया है तो इसीलिए, और शिवम भाई से ज्वाइन कर लिए हैं। ये एग्जॉस्ट लगा हुआ है, इसका आवाज़ सुनिए। एग्जॉस्ट तो गाइस, अब मिलते हैं टायर की दुकान पे। देख के लगा दीजिए, लेके गए हुए हैं वैसे। हम लोग ले गए थे जो एमटी का, एक बार और भी रेट था वो, उस बार आप तो उस बार तो भैया बोले थे कि रेट बढ़ेगा तो वो पुराने रेट में दे रहे हैं, तो फिर भी तो आप कुछ देखिएगा ना। रेट देख लीजिए। और ये वाला में भी चक्का चेंज होगा। हाँ, इसमें के लिए भी यही ले जाएंगे, लेकिन उसमें भी 1 महीना टाइम देंगे क्योंकि उसका टायर में मतलब कहाँ नाखून रहता है वो भी नहीं गया अभी तो अभी। यहाँ तो नहीं बदल लगा दीजिएगा। तो देख सकते हो गाइस, कुछ ज़्यादा ये नहीं लग रहा, ये जब लगेगा तो लुक अलग फील देगा चक्का। हो लग रहा है जैसे 4 व्हीलर का टायर है। और वो रहा बाइक लगा हुआ, और उसमें जब ये लगेगा तो कुछ अलग सेक्सी लुक देगा। तो देख सकते हो, कुछ देखने से ही पता चल रहा होगा क्या। ये लग रहा है 4 चक्का का लुक है। बोल रहे हैं लगा हुआ आता है कि आप नहीं, अलग से लगवाया जाता। उसमें करना ही पड़ेगा देता है। हाँ, बिल फट गया तब तो नहीं हो पाएगा। कर दिया था पहले। हो गया अंकल, देखिए। मेरे में सिग्नल नहीं आया। अच्छा, आ गया सिग्नल। आ गया सिग्नल। ठीक है जी, ये रख लीजिए। तो पीछे उसमें रखाएगा जी। देखिए तो जैसा, तो देख सकते हो यहाँ से हम लोग टायर लिए थे 150, बहुत मोटा टायर है ये। अभी जाकर फिट होगा, उसके बाद प्रॉपर लुक बहुत अच्छा है। चला जाए शिवम, चला जाए आप। टायर देख सकते हो यहाँ रखा हुआ है, थोड़ा दिक्कत करके ले जा रहे हैं। ये पुलिस टो करके ले जा रहा है, हम तक बाइक नहीं ना ले जाएगा। तो शिवम भाई से पूछना पड़ेगा किस रास्ते से जाना है। देख सकते हो शिवम आगे आगे जा रहा है, क्योंकि कौन सा शॉप पर ये वाला चेंज करवाना है शिवम को वही पता है। तो देख सकते हो गाइस,
यहाँ पे भैया अपना काम शुरू कर दिए हैं, बहुत जल्द ही हो जाएगा क्योंकि आप देख सकते थे टायर में बर्नआउट मारने से हो गया है ना भैया। बर्नआउट मारे हैं एकदम हार्ड, वो भी रास्ता ख़राब में। हाँ, ये सब करने से हो जाता है खराब टायर। तो ऐसे कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे भी टायर अच्छा रहता है तो थोड़ा कॉन्फिडेंस ज़्यादा मिलता है, वरना इसमें स्किड करने का डर रहता है कि आप स्किड कर जाइएगा, जल्दी गाड़ी रुकेगा नहीं। तो बस ये सब हो रहा है। शिवम भाई हरासमेंट फील हो रहा था धूपा में। हाँ, बोल रहा है कि अभी चोर जैसा लग रहा है मुँह, लेकिन वैसा कुछ है नहीं, लेकिन हरासमेंट तो किसी को भी हो जाता है। तो थोड़ा देर रेस्ट कर लिए हो तो उसके बाद लो भाई पानी पी लो। तो 6 महीना का भैया का 6 महीना का गारंटी दे रहे हैं। ऐसे तो इस चलने के लिए 2 साल भी चल जा रहा है, और कुछ होगा तो भैया को आके बोलेंगे कि भैया फिर से बनाइए। खैनी नहीं, उसमें वही तो मेन मुद्दा है, जहाँ छेद रहेगा वहाँ जाके बैठेगा। तो देख सकते हो दोस्तों, टायर पहले ये वाला था, प्लस लीजिए भैया। तो पहले टायर जो लगा हुआ था ये वाला लगा हुआ था, अभी जो टायर लगा हुआ है सो प्रॉपर लुक देख सकते हैं कुछ इस प्रकार, थोड़ा लुक के मामले में दे रहा है धांसू लुक। अब लीन मारने में बनेगा कुछ ज़्यादा ही लीन मारने में बनेगा। शिवम भाई बोल रहा है कि अब लीन मारेंगे खूब ना शिवम। अभी जो खुला था तो उसका ब्रेक में जो पंपिंग रहता है वो ब्रेक का पंपिंग हो रहा था। हाँ, लग रहा है कि नहीं लग रहा है। और फिलहाल अभी लुक कुछ ऐसा दे रहा है, तो देख सकते हो गाइस। ये पीछे से जो लग रहा है वो शॉर्ट्स आप देख सकते हैं कि क्या, अब तो लीन मारने में बहुत ही कॉन्फिडेंस देगा ड्राइवर को। और ये देख सकते हैं शिवम का ही लुक, इसका देखिए और इसका देखिए कौन सा सही लग रहा है। फिलहाल उसका एग्जॉस्ट लगा हुआ है और मेरे में एग्जॉस्ट कल लग जाएगा। तो